अभी गर्मी पूरा स्टार्ट हुआ ही नहीं, उससे पहले ही फ्रिज का खराब होना शुरू हो गया। यह डबल डोर फ्रिज है और यह फ्रिज जो है कूलिंग नहीं कर रहा है, कहीं भी नहीं, ऊपर भी नहीं, नीचे भी नहीं। तो आगे हम लोग वीडियो में जानेंगे कि कूलिंग क्यों नहीं कर रहा है। अगर अभी चैनल पे नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए। चलिए देखते हैं कौन सा पार्ट डैमेज था जिसके कारण से यह कूलिंग नहीं कर रहा था। यह कंप्रेसर एसी कंप्रेसर है, पुराना वाला कंप्रेसर है, और इसमें प्रॉब्लम है कि कंप्रेसर बार बार चल रहा है, बंद हो रहा है, चल रहा है, बंद हो रहा है। तो कूलिंग कहां से करेगा? चल रहा है, बंद हो रहा है, उसका कारण होता है रिले ओवरलोड। यह रिले ओवरलोड जो है खराब हो चुका था, जिसके कारण से कूलिंग नहीं कर रहा था। इसको हमने चेंज कर दिया, चेंज करने के बाद यह कूलिंग करना शुरू कर दिया है। जब कूलिंग करना शुरू करेगा तो यह जो पाइप है बहुत ज्यादा गर्म करेगा, उसको आप छू नहीं पाइएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।